योगेश टेक्निकल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए यूज़फुल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश कोल्ड टेक्नीशियन योगेश टेक्निकल में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक डबल डोर फ्रिज के बारे में। दोस्तों, जो आप वीडियो में ये फ्रिज देख रहे हैं, आप इसको ध्यान से देखिए दोस्तों और अंदाज़ा लगाइए कि इसके साथ क्या हुआ होगा। दोस्तों, आपने इस फ्रिज को देखा, ध्यान से देखा और आप इसके बारे में कयास भी लगा रहे होंगे कि इस फ्रिज के साथ क्या हुआ होगा। आप सोच रहे होंगे कि इस फ्रिज में आग लग गई होगी। आप सोच रहे होंगे कि इस फ्रिज में कंप्रेसर रखते हुए शायद कोई हादसा हुआ होगा। लेकिन दोस्तों, ये वीडियो मैंने आज इसलिए बनाया है ताकि हम सभी टेक्नीशियन भाई एक एक्सपीरियंस, एक तजुर्बा साझा कर सकें, जिससे हमें कुछ ज्ञान प्राप्त हो। दोस्तों, ध्यान से देखिए, जो इस फ्रिज की वायर हैं उनका ऊपर का इंसुलेशन बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, बिल्कुल जल चुका है। जो अंदर की कॉपर की वायर्स हैं वो निकल कर बाहर आ गई हैं। देखिए दोस्तों, इसकी जो रिले है उसका क्या हाल है। और देखिए दोस्तों, कंप्रेसर के टर्मिनल वो अपनी जगह जो थिम्बले थी वो वहाँ पर वेल्ड हो गई है। और देखिए, इसकी जो कैप है उसको भी बहुत नुकसान पहुँचा है। यहाँ तक भी पाइपों में भी बहुत नुकसान पहुँचा है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें ऐसा क्या हुआ जो इसकी ये हालत हो गई। तो दोस्तों, यह एक डबल डोर का फ्रिज है। दोस्तों, इसके अंदर जो हमारी आकाशीय विद्युत होती है, जिसे हम आकाशीय बिजली कहते हैं, तड़ित भी कहते हैं, वो इसकी वायर में प्रविष्ट हो गई। दोस्तों, जो वायर इसकी लगी हुई थी उसके अंदर बारिश के दौरान इसके अंदर वो विद्युत वायर में चली गई। और देखिए दोस्तों, उस विद्युत ने इसका क्या हाल कर दिया है। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, जिस वायर के अंदर 220 250 विद्युत मैक्सिमम जा सकती है, उसके अंदर अनलिमिटेड विद्युत जाने से इसके देखिए दोस्तों परखच्चे उड़ गए हैं। ये इसका दोस्तों, ये जो प्लास्टिक का मेटल है, देखिए दोस्तों, ये भी फैल कर एक कागज़ की तरह हो गया है। वो दोस्तों देखिए, इसकी जो सारी वायरिंग है उसके अंदर क्या हाल हो गया है। इसकी वायरिंग लगभग लगभग जल चुकी है। हमारे कंप्रेसर के टर्मिनल अपनी जगह वेल्ड हो गए हैं। देखिए दोस्तों, इस फ्रिज के जो विद्युत की कैपेसिटी है वो 220 250 मैक्सिमम है दोस्तों। लेकिन अगर इसके अंदर अनलिमिटेड विद्युत प्रविष्ट कर जाती है तो उससे इसका क्या हाल हो गया है, यह दिखाने के लिए मैंने आज ये वीडियो बनाया है। दोस्तों, अब हम इसके कंप्रेसर को भी चेक करेंगे, जिससे हम ये देखेंगे कि ये कंप्रेसर हमारा उस झटके से बचा या ये भी उड़ गया है। तो दोस्तों, चलते हैं मल्टीमीटर की सहायता से हम इस कंप्रेसर को। हाँ तो दोस्तों, अब हम सबसे पहले इसके कंप्रेसर को चेक करते हैं। हम ये देखते हैं कि इसका कंप्रेसर सेफ है या वो बॉडी से अर्थ हो गया। उसके लिए हम मल्टीमीटर का यूज़ करेंगे। अब मैं इसको बीप टोन पर सेट कर रहा हूँ और इसके टर्मिनलों पर लीड लगा रहा हूँ।
दोस्तों इसके जो टर्मिनल हैं वो आपस में बोल रहे हैं, कंटिन्यूटी निकाल रहे हैं, लेकिन मैं इसमें रिले नहीं लगाऊंगा। सबसे पहले मैं इसको बॉडी से अर्थ चेक करूंगा कि ये बॉडी से अर्थ तो नहीं हो गया है। उसके लिए हमें एक हमारी लीड को टर्मिनल पर लगाना पड़ेगा और एक इसकी बॉडी पर लगाना पड़ेगा। दोस्तों ये देखिए, मैंने एक लीड को टर्मिनल पर लगाया है और एक को बॉडी पर लगाया है। देखिए बीप की आवाज़ आ रही है। मैं सभी टर्मिनलों पर इसको लगा रहा हूँ और बीप की आवाज़ हमें कंटिन्यू मिल रही है। तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि हमारा कंप्रेशर, जो हमारे कंप्रेशर का स्टेटर की वाइंडिंग है वो अंदर से शॉर्ट हो चुकी है, उसका इंसुलेशन उतर चुका है और वो बॉडी से मिल गई है, जिससे हमारा कंप्रेशर काम नहीं कर पाएगा और इसके अंदर पूरे फ्रिज के अंदर करंट आ जाएगा जो हमें हानि पहुंचा सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले आप रिले वगैरह से चेक करने से पहले आप इसको बॉडी से अर्थ ज़रूर चेक करें ताकि आपको शॉक ना लगे। तो दोस्तों हमने ये कंफर्म कर दिया है कि हमारा कंप्रेशर ख़राब हो चुका है। हमने इसका कंटिन्यूटी टेस्ट कर लिया है। अब हम दोस्तों देखेंगे कि उस आकाशीय विद्युत ने इसके और कितने पार्ट्स को ख़राब किया है। अब हम अंदर उसके फैंस को चेक करेंगे। हाँ तो दोस्तों हमने कंप्रेशर को चेक कर लिया है। अब हम जो इसके अंदर हमारी कूलिंग को आगे फेंकती है उस फैन मोटर को चेक करेंगे। क्या हमारी फैन मोटर ठीक है या वो भी उस आकाशीय विद्युत की चपेट में आने से ब्रंट हो चुकी है। इसलिए हम हमारे कंटिन्यूटी टेस्टर को इसकी लीड में लगाएंगे, लेकिन उससे पहले हम एक बार ऊपरी तौर पर ये देखेंगे कि हमारी कोई वायरिंग, हमारी कोई वायर जैसे हमारी कंप्रेशर में नीचे मेल्ट हो गई है, यहाँ तो ना हो गई हो। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी सभी वायर सेफ़ हैं, कोई वायर मेल्ट नहीं हुई है। सिर्फ हमारा जो ये जॉइंट है ये हमने इसकी फ़ैन मोटर बदली होगी तो हमने ये जैक वही पुराने वाला काट के लगा दिया है। अब हम इस पर कंटिन्यूटी से चेक करेंगे कि हमारा, पहले हम चेक कर लेते हैं कि हमारे मीटर की कंटिन्यूटी ठीक है या नहीं। तो हमने इसको शॉर्ट करके देख लिया, हमारा मीटर ओके है। अब हम इसको इस पर लगाकर देखेंगे। देखिए दोस्तों, मैंने फैन मोटर के दोनों जॉइंट्सों पर मल्टीमीटर की लीड को लगा दिया है, लेकिन इसने कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया है, कोई बीप का साउंड नहीं दिया है, कोई रीडिंग का साइन नहीं दिया है। तो इससे हम ये आश्वस्त हो सकते हैं कि हमारी जो फैन मोटर है वो भी आकाशीय विद्युत की चपेट में आने से ब्रंट हो गई है, वो भी ख़राब हो गई है। इसको हम पूरी तरह चेक करने के लिए इसको बाहर निकाल कर हम विद्युत में लगा कर भी देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों विद्युत में लगाने से पहले आपको इसका अर्थिंग, जो बॉडी से टचिंग वाला टेस्ट है, वो जरूर कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर ये भी बॉडी के साथ अर्थ हुई तो आपको शॉक लग सकता है। तो उससे पहले आप ये जरूर चेक करें। दोस्तों अब हम इसके तीसरे पोर्शन, जहाँ पर हमारे डिफॉस्ट टाइमर लगे हुए हैं, वहाँ और हम चेक करेंगे कि वहाँ पर हमें क्या नुकसान हुआ है। तो चलिए, तो दोस्तों अब हमारा नीचे वाला पोर्शन बचता है जहाँ पर हमारा डिफॉस्ट टाइमर लगा है। दोस्तों हर फ्रिज के अंदर डिफॉस्ट टाइमर अलग जगह लगता है। लगभग काफ़ी फ्रिजों में, डबल डोर वाले फ्रिजों में डिफॉस्ट टाइमर पीछे की तरफ ही लगता है, लेकिन इस फ्रिज के अंदर डिफॉस्ट टाइमर अंदर की तरफ लगा है। अब हम देखते हैं दोस्तों, इसके अंदर तो कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। दोस्तों इसकी वायर ऊपर से देखने पर बिल्कुल ठीक नज़र आ रही है। ये मेरे को लगता है इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। बाकी हम जब इसको फ्रिज को वायरिंग करके ओके कर देंगे, तब हम जब इसको टेस्ट करेंगे तभी ये कंफर्म हो पाएगा कि डीप फ्रीजर का जो टाइमर है, डिफॉस्ट जो टाइमर है, वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। हमारा थर्मोस्टेट भी हम तभी चेक कर पाएंगे। तो दोस्तों
हमने देखा कि एक डबल डोर फ्रिज पर आकाशीय विद्युत गिरने से क्या परिणाम होते हैं, इससे हमारे फ्रिज में क्या क्या नुकसान हो सकता है। उन सभी संभावनाओं पर हमने इस वीडियो के माध्यम से एक विचार किया है। दोस्तों, आकाशीय विद्युत एक अनलिमिटेड पावर होती है, उससे बहुत ज़्यादा नुकसान भी हो सकता है। लेकिन अगर हमारा फ्रिज, हमारा जो जो फ्रिज जहाँ यूज़ हो रहा है वहाँ पर हमारी वायर अर्थ है, वो ज़मीन के अर्थ से कनेक्ट है, तो इतना भारी नुकसान नहीं हो पाता। तो दोस्तों, हर मशीन में इसलिए अर्थिंग का पॉइंट इसलिए दिया होता है कि जब भी कोई ऐसी सिचुएशन आए तो वो हमारा नुकसान कम से कम हो सके। लेकिन जहाँ पर अर्थिंग की सुविधा नहीं है वहाँ पर हमारा जान माल का नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों, आप जब भी कोई इंस्टॉल चीज़ करें, कोई भी इंस्टॉल करें इक्विपमेंट, तो आप ये देखिए वहाँ पर अर्थिंग है तो वहाँ पर उसकी तीसरी पिन का कनेक्शन अवश्य करें। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। हम आगे वाले वीडियो में इसी डबल डोर फ्रिज की पूरी वायरिंग को करेंगे नए सिरे से, क्योंकि हमारी इसकी जो वायरिंग है वो बरंट हो चुकी है। तो हम आने वाली वीडियो में इसकी वायरिंग। हाँ तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपके लिए आगे ऐसे ही लाभदायक वीडियो लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।